आपका सवाल है, ऐसा कौन सा पक्षी है जिसे छूने पर वह मर जाता है? आपके ऑप्शन है कोयल, चमगादड़, टिटोनी, मोर। आपके पास समय है। जवाब जानने से पहले, अगर आप इंडियन आर्मी से प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। इस सवाल का सही जवाब है टिटोनी। इसी तरह वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें।